તેમની જીવન દરેક યુવાન માટે પ્રેરણારૂપ છે જે મોટા સપના જુએ છે પરંતુ સંજોગો સામે ઝૂકી જાય છે ગુલાબને અનેક પ્રતિષ્ઠિત પુરસ્કારો મળ્યા છે એવોર્ડ સન્માન પત્રો રાષ્ટ્રીય એકતા પુરસ્કાર મહાસોલા રાજ્ય જાહેર સેવા ગૌરવ પુરસ્કાર દિલ્હી બોલિવુડ સિને રિપોર્ટર પુરસ્કાર નાગપુર ગૌરવ મહારાષ્ટ્ર પુરસ્કાર મુંબઈ જન ગૌરવ કાર્ય દર્પણ પુરસ્કાર વડોદરા સિને મીડિયા પુરસ્કાર અને ગુજરાતી ફિલ્મ પુરસ્કાર આ સન્માનોને તેમની મહેનત અને પ્રતિભાની ઓળખ છે તેમ જાણવા મળ્યું હતું

और मैं आनंद जिले का रहने वाला हूं, लेकिन इस वक्त मैं लाइव मुंबई में रहता हूं। सम्राट सौराष्ट्र सम्राट न्यूज़ चैनल के माध्यम से आज मुझे मुंबई से खास करके आमंत्रित किया गया है और मुझे अवार्ड के लिए आमंत्रित किया गया है तो पहले तो मैं परेश चौहान चौहान सर को अभिनंदन करता हूं और उनकी खास टीम को अपने तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं वो दो साल पूर्ण कर चुके हैं इस न्यूज़ चैनल के माध्यम से काफ़ी स्ट्रगल काफ़ी मेहनत करके सामाजिक परिवार से थे और उन्होंने काफ़ी इस चैनल के लिए बहुत सी स्ट्रगल की है और उनकी टीम को एकदम सक्षम बनाया है अपने आप के पैरों पे खड़ा रह के तो मैं यही चाहता हूँ गुजरात ही नहीं लेकिन समग्र इंडिया के अंदर इस न्यूज़ चैनल का नाम होना चाहिए और आगे बढ़े इनकी टीम और परेशर मैं भगवान से यही प्रार्थना करता हूँ और मैं भी काफ़ी स्ट्रगल करके ही आगे बढ़ा हूँ और सत्रह मूवी में काम कर चुका हूँ और आप लोगों के प्रेस के माध्यम से ही आज मेरा टैलेंट पूरे भारत के अंदर हर न्यूज़ चैनल पे दिखाया जा रहा है मैं सेकंड मैंड ब्लैक बेल्ट हूँ कराटे चैंपियन डांसर जिमनास्टर स्टेंटमेंट हूँ और अभी आने वाली काफ़ी मूवियाँ है मेरी बॉलीवुड की भोजपुरी में गुजराती में काफ़ी में मेरा टैलेंट जाने वाला है जय हिंद जय भारत वंदे माथा